आज का जो प्रॉब्लम है ये हमारा आईगो का 14 इंच का अल्ट्रास्लिम का टीवी है। इस टीवी का प्रॉब्लम जो है, मैं टीवी को पावर देने के बाद टीवी पावर इंडिकेटर ऑन हो जाता है। ऑन होने के बाद टीवी स्क्रीन पे पिक्चर भी आ जाता है। पिक्चर आने के बाद कैसे पिक्चर आ रहा है वो चेक कर लीजिए। जैसे टीवी स्टार्टिंग होने के बाद ये देखिए पिक्चर, देखिए हमारा ग्रीन का ऊपर पे एक पिक्चर आ रहा है, जो हमारा रेड और ग्रीन पे पिक्चर है, लेकिन हमारा जो ब्लू कलर होना चाहिए, फेस होना चाहिए, पिक्चर फेस होना चाहिए, वो फेस नहीं है, हमारा ब्लू कलर मिसिंग है। और एक प्रॉब्लम है दोस्तों, इसका साउंड नहीं है। जो सेटअप बॉक्स का रिमोट है, मैं रिमोट से मैं सेटअप बॉक्स का साउंड बढ़ा दे रहा हूँ, तो बढ़ाने के बाद भी हमारा टीवी पे कोई साउंड नहीं है। और टीवी पे भी साउंड मैं दे रहा हूँ, देखिए टीवी साउंड देने के बाद भी पिक्चर तो है लेकिन साउंड नहीं है। ठीक है, इस प्रॉब्लम को रिपेयर करते हैं। हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है इलेक्ट्रॉनिक्स इंडिया। मैं लोटन फिर लेके आया हूँ एक नया फॉल्ट, नया टीवी, जो हमारे पास देख सकते हैं आईगो कंपनी का, ओनिडा आईगो जो कंपनी होता है उस कंपनी का अल्ट्रासिम का 14 इंच का टीवी लेके आया हूँ। इस टीवी का प्रॉब्लम देखूंगा, सॉल्यूशन करके ही बताऊंगा। तब तक हमारा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और मेरा चैनल पे जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, इस टीवी का प्रॉब्लम क्या है पहले चेक करेंगे। टीवी को पावर देने के बाद देखते हैं हमारा पावर इंडिकेटर ऑन है। ऑन होने के बाद कुछ टाइम के बाद हमारा टीवी पे पिक्चर आ जाता है, और पिक्चर आने के बाद पिक्चर कैसे है वो चेक करेंगे। जैसे टीवी स्टार्टिंग होता है हमारा ऐसे वाला ग्रीन वाला पिक्चर आ रहा है, जो हमारा रेड और ग्रीन का पिक्चर है, लेकिन इस पर ब्लू नहीं है। और ब्लू नहीं है मतलब इसका डार्क कलर का पिक्चर आ रहा है। और ये तो एक प्रॉब्लम है। दूसरा जो प्रॉब्लम है, हमारा टीवी पे जो साउंड होना चाहिए, साउंड हमारा पूरी तरह से देखिए, मैं रिमोट से साउंड फुल कर दिया हूँ, लेकिन इस पर कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। मैं सेटअप बॉक्स का साउंड भी बढ़ा देता हूँ, देखिए मैं सेटअप बॉक्स का साउंड भी बढ़ा दिया, लेकिन इस पर कोई भी साउंड नहीं है। आज का जो प्रॉब्लम है दोस्तों, इस टीवी का आईगो कंपनी का ओनिडा आईगो का जो अल्ट्रासिम का टीवी है, इस टीवी का प्रॉब्लम है। दो प्रॉब्लम लेके आया हूँ। जैसे एक प्रॉब्लम तो है हमारा इस पर साउंड नहीं है, दूसरा इसका डार्क कलर का पिक्चर आ रहा है, जो हमारा ग्रीन और रेड पे आ रहा है, लेकिन ब्लू कलर मिसिंग है। ठीक है दोस्तों, पहले टीवी को खोलेंगे, खोलने के बाद देखेंगे कहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है। ठीक है दोस्तों, मैं टीवी को खोल लेता हूँ। दोस्तों मैंने टीवी को खोल चुका हूँ। खोलने के बाद ये रहा हमारा 14 इंच का अल्ट्रासिम का ट्यूब है, ये रहा इसका योक कॉयल, ये रहा बेस पीसीबी, ये रहा मेन पीसीबी। दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम है, ये ज़्यादातर जो कलर का प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम हमारा ज़्यादातर हमारा ये बेस पीसीबी से होता है। और जो साउंड का प्रॉब्लम है हमारा, ये साउंड आईसी से भी हो सकता है और हमारा स्पीकर से भी हो सकता है। इसीलिए एक एक चीज़ को पहले चेक करेंगे। जैसे चेक करेंगे हमारा कलर सेक्शन को, पहले चेक करेंगे कलर सेक्शन को, क्योंकि कलर सेक्शन का जो वोल्टेज रहता है या फिल्टरिंग होता है हमारा, ये कलर पीसीबी से ही होता है। ठीक है, पहले तो क्या करेंगे, इसका वोल्टेज चेक करेंगे कहाँ पे प्रॉब्लम है। हम लोग क्या करते हैं, काम करते हैं जो वोल्टेज से काम करते हैं, तो वोल्टेज को चेकअप करेंगे तो पता चल जाएगा हमारा वोल्टेज का प्रॉब्लम रहेगा तो हमारा कलर भी नहीं आएगा। ठीक है, तो पहले इसको मीटर को सेट कर लेता हूँ 200 पे। 200 को सेट करने के बाद इसका पिक्चर आने के बाद देखेंगे। हमारा देखिए ग्रीन कलर का पिक्चर है, और ग्रीन कलर का पिक्चर है उसका मतलब हमारा ब्लू कलर मिसिंग है। तो इस पे जो हमारा कलर का जो कोड दिया गया है, इस पे RGB है, RGB। तो ग्रीन कलर पे हमारा वोल्टेज, इस पे वोल्टेज मिलेगा, तो इस पे मिल रहा है 68, 69। और RK का इस पे मिलेगा तो इस पे 65 और 71 तक मिल रहा है। और BK के चीज़ को चेक करेंगे, जो BK जो कनेक्शन है इस पे मिल रहा है 174, मतलब हमारा ब्लू कलर पे कोई भी कलर का वोल्टेज फिल्टरिंग नहीं हो पा रहा है। तो इसके बाद कहाँ पे चेक करेंगे, पहले तो चेक करेंगे इस पे जो हमारा टैग लगाया हुआ है RGB का, जो हमारा कलर का जो पॉइंट आता है हमारा मेन पीसीबी से, तो इस पे RGB का चेक कर लेते हैं। पहले तो चेक करेंगे ये वाला आर पे चेक करते हैं, 2.5 बता रहा है। और ग्रीन पे चेक करते हैं, ग्रीन पे भी बता रहा है 2.3। और
और बी पे चेक करते मतलब ब्लू पे चेक करते हैं, इस पे भी 2.7 बता रहा है। लेकिन ये तो तीनों कलर हमारा सेम बता रहा है, लेकिन इस पे जो हमारा मेन प्रोसेसर है, प्रोसेसर से वोल्टेज निकल के हमारा बेस पीसीबी पे आ चुका है, लेकिन फिल्टरिंग नहीं हो पा रहा है। इसीलिए इसका जो बी का जो ब्लू कलर का जो फॉयल जाता है हमारा इस ट्रैक पे जाता है, ये वाला रेजिस्टेंस पे जो 0 ohms का होता है, उस पे जब चेक करते हैं देखते हैं क्या दिखते हैं। इस पे बता रहा है 2.8। मीटर को सामने ले जाते हैं और इनपुट पे हो गया। मैं आउटपुट पे चेक करूँगा। आउटपुट पे चेक करते इस पे भी हमारा 2.8 बता रहा है। मतलब दोस्तों हमारा जो रेजिस्टेंस है वो रेजिस्टेंस सही तरीके से काम कर रहा है। उसके बाद हमारा जो ट्रांजिस्टर का पिन है उस पे चेक करते हैं, ये वाला पॉइंट पे, इस पे भी 2.8 बता रहा है। मतलब जो जो कलर का पॉइंट पे इनपुट हो रहा है उस पे हमारा वोल्टेज दिखेगा, वही वोल्टेज जो हमारा आरजीबी का कनेक्टर से आ रहा है। तो इसके बाद देखेंगे और एक चीज़, जैसे ये जो हमारा पॉइंट का रेजिस्टेंस दिया गया है ब्लू कलर का, कहाँ पे है, ए वाला रेजिस्टेंस, और रेजिस्टेंस के बाद ए वाला ट्रांजिस्टर पे काम करता है, आई के काम करता है, और बड़ा वाला ट्रांजिस्टर से हमारा ये बड़ा वाला ट्रांजिस्टर से फिल्टरिंग होता है। तो इस पे कोई भी पार्ट्स ख़राब रहेगा, जैसे आई के हमारा काम नहीं करेगा, तो दूसरे वाला पिन पे क्या बता रहा है देखिए 3.6 बता रहा है। इसके पॉइंट पे क्या बता रहा है 1.9। मतलब इस पे जो आई के का पॉइंट है, आई के का वोल्टेज ज़्यादा बता रहा है और इसीलिए ही फिल्टरिंग नहीं होगा। तो इस पे भी एक बार चेक कर लेते हैं। इस पे भी 1.9 बता रहा है, इनपुट पे बता रहा है 2.4, एक कलर का वोल्टेज और ए आई के का वोल्टेज। मतलब इस पे हमारा थोड़ा सा ज़्यादा है, 2.9 तक बता रहा है, 2.8 तक बता रहा है। जो वोल्टेज हमारा कलर का इन हो रहा है वही आउट हो रहा है। इसीलिए ये वाला रेजिस्टेंस और पीएफ लगाया हुआ है, ये रेजिस्टेंस और पीएफ ख़राब हो सकता है। मैं इसको थिनर से फेस कर लेता हूँ तो अच्छी तरह से दिखेगा। दोस्तों मैंने थिनर से क्लियर कर चुका हूँ। तो इस पे जो दिख रहा है हमारा जो पॉइंट है, ये हमारा इनपुट हो रहा है, ये आई के का जो पॉइंट है, इस पे हमारा एक पीएफ लगाया हुआ है, एक रेजिस्टेंस लगाया हुआ है, उसका दूसरा छोर से एक रेजिस्टेंस लगाया हुआ है। तो इस पे वोल्टेज चेक करते हैं। जैसे हमारा इनपुट तो हो रहा है, जो वोल्टेज दिखेगा वही वोल्टेज दिखेगा, 3.6 बता रहा है। और इस पे इनपुट पे कितना दिखेगा, इस पे कोई भी वोल्टेज नहीं दिख रहा है। और तीसरा जो इस पे नहीं होगा तो इस पे 1 बता रहा है, 0.1। तो दूसरा जो कलर है, जो ग्रीन वाला कलर है, उस पे चेक करते हैं। इस पे बता रहा है 1.8 और दूसरा छोर पे कितना बताएगा, 0 बता रहा है। रेजिस्टेंस के बाद जो पॉइंट है इस पे कितना बताएगा वो देख लेते हैं। इस पे भी 0.0 बता रहा है, इस पे 1 बता रहा है, इस पे 0 बता रहा है। मतलब हमारा करीब सभी वोल्टेज सेम बता रहा है, लेकिन आईके का वोल्टेज ज़्यादा बता रहा है, इसीलिए फिल्टरिंग नहीं हो पा रहा है। मैं क्या करूँगा, ये वाला जो ट्रांजिस्टर है, ट्रांजिस्टर को ही चेंज कर दूँगा, क्योंकि कभी कभी क्या होता है ट्रांजिस्टर हमारा अंदर से ख़राब हो जाता है तो हमारा फिल्टरिंग नहीं होता। इसीलिए पहले ये ट्रांजिस्टर को चेंज करेंगे। उससे पहले क्या करेंगे, ये जो मॉस वाला जो रेजिस्टेंस है इसको अच्छे से सभी जो हमारा कलर का जो मॉस लगाया हुआ है इस पे क्या करेंगे, रेजिस्टेंस को अच्छी से सोल्डरिंग करेंगे। क्योंकि कभी कभी क्या होता है हमारा सिस्टम पे जो मॉस लगा रहता है वो अंदर से सोल्डरिंग फट जाता है तो कनेक्शन नहीं हो पाता, तो ये वाला प्रॉब्लम होगा। इसीलिए क्या करेंगे, पहले इसको अच्छी से सोल्डरिंग कर देते हैं। सोल्डरिंग करने के बाद इसको चेक करेंगे, उसके बाद ये वाला ट्रांजिस्टर को ओपन करके नया वाला लगा लेंगे। ठीक है दोस्तों, मैंने प्रॉब्लम को रिपेयर करके ढूंढ लिया हूँ, प्रॉब्लम ढूंढ के रिपेयर कर चुका हूँ। और रिपेयर करने के बाद जो हमारा प्रॉब्लम था दोस्तों, ये हमारे 2 रेजिस्टेंस, जो हमारा मॉस वाला रेजिस्टेंस था वो काट चुका था, और काटने के कारण ही हमारा सिस्टम पे जो पिक्चर का फिल्टरिंग होना चाहिए था वो नहीं हो रहा था। और इसके बाद इसके जो
BK का जो वोल्टेज होता है उसको चेक करते हैं 115 बता रहा है। दूसरा जो GK है उस पर चेक करते हैं 115 बता रहा है। और तीसरा जो RK है RK पे भी चेक करते हैं 15 बता रहा है, मतलब 105। मतलब हमारा करीब सभी पिन पे हमारा करीब सही वोल्टेज आ चुका है। करीब वोल्टेज होना चाहिए था, वो वोल्टेज आ चुका है। और हमारा पिक्चर भी देखिए हमारा पूरा क्लियर हो चुका है। जैसे हमारा रेड भी होना चाहिए था, रेड आ चुका है, ग्रीन भी आ चुका है और ब्लू भी आ चुका है। और पिक्चर हमारा पूरी तरह से क्लियर है, ठीक है, देख सकते हैं। और ये तो प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो गया। और मैं दूसरा प्रॉब्लम को देखूंगा, इसका साउंड क्यों नहीं है। साउंड के चेक करने के लिए क्या क्या चेक करना पड़ता है। पहले नंबर पे ही मिलता है हमारा स्पीकर को चेक कर लेते हैं। स्पीकर हमारा ख़राब हो चुका है, स्पीकर ख़राब होगा तो हमारा साउंड नहीं आएगा। तो पहले मैं स्पीकर को चेक करने के लिए इसको बाजार मोड पे रखूँगा। बाजार मोड पे रख लिया और बाजार मोड पे रखने के बाद स्पीकर को चेक कर लेते हैं। दोस्तों ये आइगो कंपनी पे एक ही स्पीकर यूज किया गया है। और इसको यूज करने के बाद जो पॉइंट है उस पॉइंट को मैं मीटर पे बाजार मोड पे चेक करूँगा। देखिए बाजार मोड पे चेक कर रहा हूँ तो हमारा मीटर पे कोई भी रीडिंग नहीं आ रहा है, मतलब ये स्पीकर ख़राब हो चुका है। मतलब नया वाला स्पीकर लगा लेते हैं। दोस्तों मैंने जो पुराना वाला स्पीकर को ओपन किया था, ये रहा पुराना वाला स्पीकर, जो इस पर कोई भी ओम्स नहीं आ रहा है। और मैंने नया वाला स्पीकर लगा चुका हूँ, इस पर ओम्स चेक कर लेते हैं। जैसे मिलेगा इस पर, देखिए इस पर ओम्स मिल रहा है, मतलब हमारा 8 ओम्स मिल रहा है। मतलब हमारा स्पीकर काटने के कारण ही हमारा साउंड बंद पड़ गया था। फिर भी मैं स्पीकर को नया वाला स्पीकर लगा के इसको चेक करवा लेता हूँ ये साउंड आता है कि नहीं, ठीक है। मैं क्या करूँगा, इसको स्पीकर कनेक्ट कर दूँगा। ये रहा पिन, कनेक्ट कर दिया। और कनेक्ट कर देने के बाद फिर से टीवी को पावर दूंगा। पावर दे दिया और पावर देने के बाद हमारा टीवी स्टार्टिंग हो चुका है। और होने के बाद देखेंगे हमारे टीवी स्क्रीन पे पिक्चर और साउंड आता है कि नहीं। देखिए साउंड भी लूज कॉन्टैक्ट हो रहा है। थोड़ी देर के बाद हमारे टीवी पे साउंड आ जाए, टीवी पे पिक्चर आ जाएगा। पिक्चर आ चुका है और हमारा साउंड भी आ चुका है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था वो वाला प्रॉब्लम, आप सोच रहे होंगे नंबर कहाँ मिलेगा। दोस्तों मैंने साउंड को कम कर दिया हूँ। और आज का जो प्रॉब्लम था दोस्तों वो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। पहले तो हमारा कलर का सेक्शन का प्रॉब्लम था, जो हमारा ग्रीन और रेड पे पिक्चर आ रहा था, ब्लू मिसिंग था। और दूसरा हमारा स्पीकर काटने के कारण ही साउंड नहीं आ रहा था। तो हमारा आज का जो प्रॉब्लम था वो पूरी तरह से सॉल्व हो चुका है। इसी तरह का नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।